जब मैं छोटी थी तो बारिश वाले दिन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद थे। इसलिए नहीं कि हम खेलने जा सकते थे, बल्कि इसलिए कि पूरा ख़ानदान एक साथ होता था। बारिश में बाहर काम करने की ज़रूरत ही नहीं होती थी, इसलिए सब घर में इकट्ठे होते थे। अम्मी हमें देहाती चावल से मज़ेदार खाना बना के खिलाती थी, जो हमेशा बहुत ख़ास होता था। वो खुशबू, वो मज़ा और बारिश की हल्की-हल्की आवाज़, सब कुछ एक ख्वाब जैसा लगता था। हम सब मिलकर हँसते थे, खेलते थे, खाना खाते थे, बहन-भाइयों के साथ शरारतें करना, दादी के साथ बातें करना, अम्मा के साथ शरारतें करना, अब्बा से बातें करना। उस दिन ऐसे महसूस होता था जैसे हम कोई जश्न मना रहे हों। बारिश का दिन हमेशा ही एक खुशगवार याद रहा, जहाँ सब कुछ पुरसुकून और खुशियों से भरा होता था।